देख लो भाई, हमारे इंडिया में टैलेंट की थोड़ी भी कमी नहीं है। ये ट्रक पे ये डीजल है करके पता होना चाहिए ना, ये डिपेंडर डीजल नाम लिख रहे हैं। देखो इसी तरह इतना अच्छे से लिखता है ना, अब देख कर शौक होने वाले लोग। इसकी डिजाइन ये देखने के लिखने का तरीका देखना बहुत ही बढ़िया भाई। देखो कैसे लिख रहे हैं। तजुर्बा है इसमें लिखने में, बहुत ही बढ़िया। इसके लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर दो गाइस, एक सब्सक्राइब कर दो।